हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं वंतिका मिश्रा एंड स्वागत करती हूं आपका केयरिंग रेमेडीज पर। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं नवजात शिशुओं की या फिर जो थोड़े से बड़े बच्चे होते हैं उनको अक्सर सर्दी के मौसम में ये प्रॉब्लम हो जाती है कि वो जब रात को सोते हैं तो उनकी नाक से खर खर की आवाज़ आती है, या इसके अलावा जब बच्चे की नाक बंद हो जाती है तब बच्चे को सोने में बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है। बच्चे के सीने में कफ वगैरह जो होता है वो जम जाता है। तो इसलिए आपको इन सभी समस्याओं को दूर करने के लिए आज की वीडियो में मैं कुछ ऐसे टिप्स लेकर के आई हूँ। अगर आप इन सारे टिप्स को फॉलो करती हैं तो आपके जो नवजात शिशु हैं या फिर जो थोड़ा सा बड़े बच्चे हैं उनको भी इन सभी समस्याओं से बहुत जल्दी आराम मिल जाएगा। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहे। तो चलिए बताते हैं आपको कि आपको कौन कौन से टिप्स को फॉलो करना है। तो जो सबसे पहला मेरा टिप है आपके लिए वो ये है कि अगर आपके बच्चे की नाक बंद है और रात का टाइम है, आप कहीं बाहर नहीं जा सकते हैं, तो उस टाइम पर आपको अपने बच्चे को अजवाइन का थोड़ा सा आप तवे पर अजवाइन डालिए और उसको अच्छे से भून लीजिए। उसको सेकने के बाद में आप अपने बच्चे के पास उसकी पोटली बना करके रख सकते हैं, या फिर बच्चे को एक दो बार सूंघा भी सकते हैं उसको, और बच्चे की इसका सिकाई भी कर सकती हैं। जब अजवाइन गर्म रहता है तो उसी से आपको हल्का सा बच्चे की छाती पर और बच्चे की पीठ पर उससे सिकाई भी करना है। इन दोनों ही तरीकों से बच्चे की जो बंद नाक की प्रॉब्लम होती है वो दूर हो जाती है और बच्चा आराम से सो जाता है। इसके अलावा जो नंबर सेकंड टिप है आपके लिए वो ये है कि आपको अपने घर में विक्स वेपोरब जो होता है वो ज़रूर रखना चाहिए। ये आपको इमरजेंसी में काम आ सकता है। बच्चे को कभी भी सर्दी जुकाम हो रहा है या बच्चे को खांसी आ रही है या बच्चे की नाक बंद हो रही है, तो उस टाइम पर आप बच्चे के सीने पर पीठ पर भी इसको लगा सकते हैं हल्का सा। अगर बच्चा बहुत छोटा है, जैसे कि अभी 15 दिन से कम का बच्चा है, तो आप क्या करिए कि आप बच्चे ने जो कपड़े पहने हुए हैं वो अंदर जो कपड़े पहना है बच्चा, उस पर हल्का सा आपको इसको लगा देना है, जिससे कि जो उसकी गर्माहट होती है वो बच्चे के सीने में अंदर तक जाएगी और उससे बच्चे को बहुत आराम मिलेगा। इसको आपको बच्चे के फेस पर बिल्कुल भी अप्लाई नहीं करना है। इसके अलावा अब बात करते हैं थर्ड टिप की, जो कि है जायफल। आपका बच्चा अगर बहुत छोटा है, अभी नवजात शिशु है, तो आपको जायफल का पेस्ट तैयार कर लेना है। थोड़ा सा आपको जायफल को घिस लेना है और उसमें हल्का सा पानी मिला करके उसको गुनगुना कर लीजिए। उसका जब पेस्ट आप तैयार कर लेंगे तो उसको आपको बच्चे की छाती पर लगाना है। अगर बच्चा 3 महीने से बड़ा है तो आप उसको जायफल का जो पेस्ट है उसको एक चुटकी चटा भी सकते हैं दिन में एक बार। और अगर आपका बच्चा 3 महीने से छोटा है तो आप उसको उसकी छाती पर उसको ये लगा करके और छोड़ दीजिए, जिससे कि बच्चे के जो सीने में कफ वगैरह की प्रॉब्लम है वो बहुत जल्दी दूर हो जाती है। तो इन दोनों ही तरीके से आप बच्चे की बंद नाक और कफ की जो समस्या है उसको दूर कर सकते हैं। इसके अलावा आप बात करते हैं फोर्थ पॉइंट के बारे में कि आपको बच्चे को स्टीम देना बहुत ज़रूरी है। जब भी बच्चे को बंद नाक की समस्या हो रही है तो आप बच्चे के पास में स्टीमर लगा करके रख सकते हैं और बच्चे को स्टीम दे सकते हैं। एंड अगर आपके घर में स्टीमर नहीं है तो आपको करना ये है, आपको अपने बाथरूम में पानी, खूब गर्म पानी रखना है और उससे जो भाप निकलती है और बाथरूम को आपको बंद करके रखना है। जब पूरा बाथरूम में आपके भाप हो जा रही है तो उस टाइम पर आप बच्चे को बाथरूम में लेकर के जाइए और कम से कम 5 मिनट या 10 मिनट के लिए आपको बच्चे को उसी में रखना है, जिससे कि जो वहाँ की जो भाप होती है वो बच्चे के नाक के द्वारा अंदर चली जाती है और इससे बच्चे को बहुत आराम मिलता है। बच्चे की जो बंद नाक की प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाती है। तो इस तरीके से आप बच्चे को स्टीम भी दे सकते हैं। इसके अलावा जो फिफ्थ पॉइंट है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपके बच्चे की नाक बंद है, बच्चा बहुत छोटा है और आपको ये प्रॉब्लम बार बार हो रही है, तो इसके लिए आप नेज़ो क्लियर जो ड्रॉप आता है, नेज़ल ड्रॉप्स होते हैं, उसको आप अपने घर पर ज़रूर रखिए। एंड जब भी आपके बच्चे को ये प्रॉब्लम होती है तो आप 1 से 2 बूंद ये बच्चे की नाक में डाल सकते हैं। ये नमक का पानी होता है जो कि बच्चे को बिल्कुल भी नुकसान नहीं करता है। डॉक्टर्स भी इसको रिकमेंड करते हैं। मेरे बेबी के लिए भी डॉक्टर ने इसको रिकमेंड किया था और मैंने भी इसका यूज़ किया है, तो ये बहुत ही अच्छा होता है। तो इसका आप यूज़ कर सकते हैं बच्चे के लिए, चाहे वो छोटा बच्चा हो या फिर बड़ा बच्चा हो। अगर बच्चे को बंद नाक की समस्या है तो आप इसको ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिए। साथ ही साथ अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।